देसी बॉडी और देसी लुक, देसी पर्सनैलिटी है। और गांव के लड़कों की ही देसी बॉडी ही ज़्यादा पसंद आती है। ये पाउडर इंजेक्शन वाली बॉडी तो खोखले शरीर होती है, अंदर से फेफड़ा किडनी तो डैमेज। बट वैसे शरीर मत बनाइए, दौड़ के बनाइए, जिम कीजिए, मेहनत कीजिए और इंजेक्शन वगैरह से दूरी बनाए रखिए। वो नुकसान ही नुकसान करेगी आपकी बॉडी में। और आप जितने भी देखते हैं यूट्यूब प्रचार पे, ये लीजिए शिलाजीत लीजिए, उन लोग को ऐड करने का पैसा मिलता है, तो आप लोग उन सब चक्कर में मत पड़िएगा। वरना आप शरीर तो बाहर से तो बॉडी बन जाएगी, बट अंदर से दिल, कलेजा, फेफड़ा वगैरह सब डैमेज कर जाएगी। तो वैसा हाल नहीं करना आपको। स्टॉप।